दोस्तों इस पक्षी की सुंदरता पर मत जाइए। पक्षी के भेष में पाइथन है। जैसे पाइथन अपने मुंह से कई गुना बड़े शिकार को बड़ी आसानी से निगल जाती है, ठीक ऐसे ही पक्षी अपनी लंबी चोंच के नीचे इस थैली का इस्तेमाल करते हैं, जो इसकी सबसे बड़ी पहचान है। इसकी मदद से 8 से 10 मछलियों को एक बार में ही निगल जाती है। इसका नाम पेलिकल बर्ड है, जो हमेशा वी शेप में उड़ती है और इसकी मदद से हजारों किलोमीटर बड़ी आसानी से दूरी तय कर लेती है। साथ ही इसकी टोटल 8 प्रजाति है, जिसमें 3 भारत में पाई जाती है। यह हमेशा बड़े झुंड बनाकर रखती है। इसका वजन 9 केजी तक होता है, लेकिन ये जानकर आप चौंक जाएंगे, इतना भारी भरकम होने के बावजूद भी बड़ी आसानी से तेज उड़ लेते हैं।